अगर आपको सुबह सुबह बवाल पसंद नहीं है लेकिन फिर भी अंधेरी में रहना पड़ता है तो आज की खबर सुनकर तैयार हो जाइए। आज सुबह अंधेरी में एक बिल्डर ने धमाका कर दिया है। लोग सांस नहीं ले पा रहे, दम घुट रहा है और कई लोग हॉस्पिटल में हैं। यह धमाका कंस्ट्रक्शन साइट पर हुआ, जिससे पूरे इलाके में धूल ही धूल हो गई। हवा में प्रदूषण इतना बढ़ गया है कि खतरे की घंटी बज रही है। अथॉरिटीज ने फौरन एक्शन लिया है, लेकिन सवाल यह है, क्या इतनी बड़ी लापरवाही माफ हो सकती है? इस हादसे से पूरा मुंबई सोचने पर मजबूर हो गया है। क्या हम वाकई सुरक्षित हैं? इस खौफनाक हादसे की ताजा खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए। आप देख रहे हैं मुंबई की लेटेस्ट खबरें सिर्फ हमारे चैनल पर।